तो दोस्तों इंग्लैंड की लॉट में हमारे पास रेमिंगटन का हेयर ड्रायर आया है। ये आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है। इसकी फिनिशिंग और इसकी क्वालिटी आउट क्लास है। और इसके जो बटन है वो मैं आपको बताता हूँ। ये इसका जो रेड कलर का बटन लगा हुआ है, इसको आप ऊपर करेंगे तो उसकी हवा गर्म स्टार्ट हो जाएगी, और जैसे ही आप इसको नीचे करेंगे तो उसकी हवा ठंडी स्टार्ट हो जाएगी। इसके अलावा जो नीचे वाला बटन है ये ऑन ऑफ के लिए दिया गया है, और ये इसकी स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है। बहुत ही ज़बरदस्त है। और इस तरह के हमें 2 क्लिप्स मिलते हैं जिसे हम इसके ऊपर लगाकर अपने बालों के डिफरेंट तरह के डिज़ाइन बना सकते हैं। मेड इन इंग्लैंड है, ये आप चेक कर सकते हैं, और डिफरेंट कंट्रीज़ के लिए, ये इन डिफरेंट कंट्रीज़ के लिए बना हुआ है। तो इस तरह का खूबसूरत आपको हेयर ड्रायर चाहिए हो तो नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।